सो गाइस हम निकल गए हैं मल्हार से। अब निकल गए हम ताला गांव के लिए। चलिए ताला गांव से निकलते हैं यहाँ पर चक्कर बेड़ा। अब ताला गांव चलते हैं। ताला गांव में एक दो जगह घूमने जा रहे हैं, वहाँ सिंगार पहुँच रहेंगे। गाइस हम निकल गए हैं रायपुर रोड में बिलासपुर से। उसके बाद कट गया है दगोरी के लिए और अभी दगोरी जाना है। तकरीबन 9-10 किलोमीटर बचा हुआ है। फिर वहाँ से मल्हार के लिए कटेंगे। चलिए आगे चलते हैं, देख सकते हैं धान भरा हुआ है। ताला पहुंचने वाला है। लगभग 2 या 3 किलोमीटर बचा हुआ है और यहाँ से लेफ्ट लेना है 100 मीटर में ताला मंदिर। और यहाँ से जो बिलासपुर की दूरी है वो 30 किलोमीटर है। शिमला 54 किलोमीटर। तो वहाँ ताला के लिए हम यहीं से कट जाएंगे। यहाँ से गेट है, इसको अंदर चलते हैं। 1 किलोमीटर अंदर जाना है ताला से। यहाँ से फिर अपन निकलेंगे सिंगार पोस्ट।
मज़ा आ जाता है। देवरानी जेठानी मंदिर ताला ग्राम पंचायत अमेरी कापा, देख सकते हो देवरानी मंदिर। ताला है मंदिर जस्ट बगल में ही है मेरे ख्याल से।